हेलो गाइज, वेलकम टू माय ब्लॉग। गाइज आज हम पकड़ने वाले हैं चिड़िया। तो भैया को देंगे आज चिड़िया पकड़ने का चैलेंज। तो भैया अपना आराम से बैठ के पढ़ रहे थे, तभी मैं भैया के पास पहुंचा और बोला, भैया ये जो चिड़िया बैठी है इन सबको पकड़ना है, अगर आप पकड़ दिए तो मैं दूंगा आपको 100 रुपया। भैया भी चैलेंज के लिए रेडी हो गए और बोले कि आज मैं इन चिड़िया को पकड़ लूंगा। फिर क्या, भैया अपने अंदर लाए फुर्ती और चुस्ती। फिर उसके बाद वो हवा में उड़ने की कोशिश किए, बट एक भी चिड़िया हमारे हाथ नहीं आई। फिर भैया इसी के साथ चैलेंज हारे और मैं आ गया नीचे।